वेलकम टू हरीम के संग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू हरीम के संग। नई वीडियो में खुशामदीद कहती हूँ। आज मैं आपके साथ एक अहम मसले के बारे में डिस्कशन करने जा रही हूँ और आपको उसका बताती भी हूँ कि आप इससे किस तरह निजात हासिल कर सकते हैं। जी, खराटे स्नोरिंग, यानी कि खराटे लेते हैं। अक्सर लोग जो हैं वो रात को सो रहे हो कमरे में, तो सोने वाले बहन भाई हो, शोहर हो या बीवी हो, कोई भी हो, अगर वो नींद में खराटे लेने का उसकी आदत है या उसका शिकार है, उससे तो दूसरों की नींद बहुत ज़्यादा इससे डिस्टर्ब होती है। तो आप इन्हें टोकने से इनकी नींद भी ख़राब हो जाती होगी। दरअसल खराटे लेने वाले जो लोग होते हैं वो बहुत ज़्यादा बेबस होते हैं। वो नींद में खराटे लेना या ना लेना उनके बस की बात नहीं है, उनके हाथ में नहीं यही होता। वो अगर इसके ज़िम्मेदार उनको ठहराया जाता है। लेकिन आज मैं आपको उसके चंद ऐसे तरीके बताऊँगी जिसकी वजह से आप इस नागवार जो आदत है उससे छुटकारा हासिल कर सकते हैं। ये सबसे पहला है जी, पीठ के बल सोना। अगर आप अपने लाइफस्टाइल को चेंज कर लेंगे तो उससे इसकी आदत में काफ़ी कमी वाक़या होगी। ये है जी सोने का तरीका, जी पीठ के बल सोना। ये सोने का एक आम तरीका है, लेकिन इसकी वजह से आपका जो हलक है उस पर दबाव पड़ता है और अक्सर ज़ुबान हलक के अंदर फंस जाती है और खराटे का सबब बनती है। इस तरह सोने की बजाय करवट लेकर अगर सुनते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल किया जाए तो आप खराटे नहीं लेंगे, यानी कि बिल्कुल पीठ के बल कुछ सोते हैं और कुछ बिल्कुल सीधा लेट जाते हैं। दूसरा है जी, पानी पिए। पानी किस तरह पीना है जी, अगर आपके हलक में, मुंह में या नाक का हिस्सा आपका बहुत ज़्यादा खुश्क है तो इस बात की ये निशानी है कि आप मुनासिब मिकदार में पानी नहीं पीते, तो जिसकी वजह से भी ये खराटे पैदा होने की एक वजह होती है। तो आप पानी का इस्तेमाल जो है अपनी ज़िंदगी में करें। तीसरा है जी, कोई ख़ास आदत, यानी कि मोटापा है या अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं या सिगरेट नोशी जैसी आदतें हैं, ये भी आपके खराटे का बाइस बनती हैं। इसलिए इन आदतों को अगर तर्क कर दिया जाए, इन चीज़ों को, अपने लाइफस्टाइल को चेंज कर लिया जाए तो इससे वज़न बहुत ज़्यादा है तो इससे भी आपको कम करना ज़रूरी होगा। नंबर 4, गला ख़राब होना। गला ख़राब होना या हलक में बलगम की ज़्यादती है या कीड़ा वगैरह गिरता है, सोते हुए सांस लेने में भी दिक्कत पैदा होती है, ये भी एक वजह है खराटों की। अगर ऐसा है तो आप अपने किसी भी डॉक्टर से रुजू करें, उसकी प्रॉपर उसका इलाज करवाएं, ट्रीटमेंट करवाएं। और इसके अलावा नीम गर्म पानी के आप गरारे करें, उससे भी काफ़ी ज़्यादा फ़र्क महसूस होगा। नंबर 5, हल्की आवाज़ में खनकारें। अगर कोई ऐसा शख्स है जो कि खराटे लेता है, उससे आपकी नींद बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती है, तो बजाय इसके कि आप इन्हें जगाने के, आप हल्की आवाज़ में उसको खनकारें तो वो काफ़ी होगा, वो खराटे लेना बंद कर देगा। मीन्स आप उसको हल्की सी आवाज़ में अपने गले से खुद खनकारेंगे, जिसकी वजह से उसके खराटे लेने की आवाज़ कम हो जाएगी। उम्मीद करती हूँ कि आपने इस वीडियो को लाइक किया होगा। इसको शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, इस वीडियो को इसको शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। अल्लाह हाफिज़।